देखो टिनटस होता क्या है हमें ये पता होना चाहिए। उससे पहले आज हम बात करने वाले हैं इसके कारण। सबसे पहला कारण होता है टिनटस का कि अगर आपके कान में वैक्स जम जाए, जिसे हम मैल कहते हैं, अगर वो ज़्यादा जमने तो आपके कान में आवाज़ आ सकती है। कान के पर्दे में अगर छेद हो जाए जब भी आपको आवाज़ आएगी। अगर आपके जबड़े में जो जबड़ा है उसमें कोई खराबी हो जाए, वहाँ पे कोई सूजन हो जाए, जब भी आवाज़ आएगी। कान में कोई इन्फेक्शन हो जाए जब भी आपके कान में टिनटस प्रॉब्लम हो सकती है। आपके आसपास के कान के आसपास के कोई भी मांसपेशियाँ में अगर जकड़न हो जाए जब भी प्रॉब्लम होती है। कान में अगर ट्यूमर हो जाए, ये बहुत रेयर चांस है कि किसी को ट्यूमर हो, जब भी प्रॉब्लम हो सकती है। चोट लगे जब भी हो सकती है। तो इसमें मेनली करते क्या है, कुछ लोग ऐसे हैं जिसमें दवाई दे दी हमने और उसको तभी इलाज हो जाता है, आराम मिल जाता है। किसी में मसाज करते हैं, मसाज थेरेपी दी, कान के पास मसाज करेंगे, मुंह पे मसाज करेंगे, उसमें रिजल्ट मिलने लग जाता है। या फिर अगर आप किसी ईएनटी स्पेशलिस्ट के पास जाएंगे, डॉक्टर के पास, तो वो करेंगे क्या, आपके छोटे मोटे कोई ऑपरेशन कर सकते हैं, उससे भी आपको इसमें रिजल्ट मिल जाता है। ठीक। और कुछ दवाइयाँ ऐसी भी होती हैं कि हम जाने अनजाने में वो दवाई खा रहे होते हैं और लंबे समय तक हम वो दवाई लेते हैं। फिर होता क्या है, वो हमारे कान में एक्चुअली प्रॉब्लम क्रिएट लगातार करती रहती है। अगर हम वो दवाई जब रोक देते हैं, तो हमने देखा है कि कुछ पेशेंट की दवाई रोकने के बाद भी टिनिटस चला जाता है, ठीक हो जाता है। मेनली इसमें होता क्या है, हमारे कान के अंदर जो अंदर सेल होता है, इनर जो सेल होता है, वो कमज़ोर हो जाते हैं। उसके कारण ही ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है। या फिर कोई जैसे दिवाली के दौरान बम पटाखे चला देते हैं कान के आसपास, जब एकदम साउंड क्रिएट होती है, जब भी प्रॉब्लम हो सकती है। राइट। और मेनली तो ये होता है एज फैक्टर के कारण। जैसे जिसकी एज जितनी ज़्यादा होती जाएगी, तो ये प्रॉब्लम क्रिएट होती रहती है। अक्सर कहा जाता है कि टिनिटस को हम परमानेंट ठीक कर सकते हैं। देखिए, मैं आपको क्लियर बता दूं, जैसे बीपी, शुगर, थायराइड, इन प्रॉब्लम को डॉक्टर्स क्योर नहीं करते, इनको मैनेज करते हैं। राइट। इनको हम मैनेज करते हैं कि भाई ये प्रॉब्लम को हम मेडिसिन दिया और इनको मैनेज करेंगे। बट अगर आपकी लाइफस्टाइल अच्छी होगी, अगर आपने डाइट अच्छी रखी होगी, आपने स्ट्रेस कम लिया होगा, आप कुछ योगा, कुछ एक्सरसाइज कंटिन्यू करेंगे, तो आप इसको खुद क्योर कर सकते हैं। राइट। हम क्योर नहीं करते, हम सिर्फ मैनेज करते हैं। बट टिनिटस में डिपेंड करता है कि आपके कान में क्या चल रहा है। राइट। अगर कान के अंदर सेल बिल्कुल डेड हो चुका है, तो फिर उसको ठीक करने के लिए अलग होता है, उसमें समय ले लेता है काफ़ी। ऐसा नहीं ठीक नहीं होता, ठीक हो जाता है। बट कुछ पेशेंस रखना अपने को बहुत ज़रूरी है। अगर हम पेशेंस नहीं रखेंगे बिल्कुल भी, तो हम कैसे ठीक होंगे। राइट। तो इसमें अगर आप किसी ईएनटी स्पेशलिस्ट के पास जाएंगे, उसमें सबसे पहले करवाते हैं हमें मास्किंग। मास्किंग होता क्या है, देखिए, जैसे कि आप समझिए रात को आप लेट रहे हैं बेड पे, उस टाइम ये मेनली टिनिटस रात को ही इंक्रीज होता है। आप बेड पे लेट गए, वातावरण एकदम शांत हो गया, शांत वातावरण में आपको ये आवाज़ ज़्यादा फील होगी कि ये टिनिटस की आवाज़ ज़्यादा आ रही है, वो आपको इरिटेट करेगा, आपको तंग करेगा। राइट। बट अगर आप रात को पंखा, कूलर, इनकी आवाज़ें यूज करने लग जाएंगे, कुछ भी कंडेंसर कुछ भी चलाएंगे जिससे थोड़ी आवाज़ आएगी, तो टिनिटस की वो आवाज़ दब जाती है ना। वो वहाँ पे दब जाएगी। अगर आप थोड़ी सी साउंड में सोएंगे, थोड़ी सी आवाज़ में सोएंगे, तो बिल्कुल शांत वातावरण में ये इंक्रीज हो जाएगी। देखो, हमारे जो ब्रेन है ना, हमारे ब्रेन में एक क्षमता होती है, वो अनचाही आवाज़ों को ना ख़त्म कर देता है, वो बिल्कुल ख़त्म कर देता है अनचाही आवाज़ों को। आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ, समझिए। देखिए, रेलवे स्टेशन है, ठीक है, उसके पास लोग लेटते हैं ना, घर होते हैं। राइट। उन घरों में जब ट्रेनें जाती है वहाँ से, तो वो तो आराम से सो जाएंगे, बिकॉज उन्होंने अपने ब्रेन को ऐसे प्रिपेयर कर लिया है कि भाई ये आवाज़ हमको इरिटेट नहीं करेगी। बट हम अगर उनके घर में सोएंगे, तो हम रेल की आवाज़ से हम रात भर जगेंगे। पहला एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल ये समझिए, ये तो आम लोगों का है। एक घर है, आसपास में कुत्ते रहते हैं, ठीक है, डॉग, स्ट्रीट डॉग है। अब वो कुत्ते रात भर भौंकते हैं, जो उन घर वाले हैं वो आराम से सो जाएंगे। बट जिनके घर में कुत्ते नहीं हैं, जो उन्होंने ये आवाज़ नहीं सुनी है, वो उस आवाज़ से इरिटेट हो जाएंगे। हुआ क्या, हमारे ब्रेन ने
उसको प्रिपेयर कर लिया जो वहाँ रह रहे हैं। तो अपने को मानसिक रूप से मतलब मेंटली अपने को प्रिपेयर करना होगा, सबसे ज़रूरी है इसके लिए। अगर आप इसको प्रिपेयर नहीं करोगे ब्रेन से, तो आप किसी डॉक्टर के पास चले जाइए, आपका रिजल्ट नहीं मिलेगा, आराम नहीं मिलेगा। आप डॉक्टर के पास जाएँगे, आप दवाई लेंगे, फिर डॉक्टर चेंज फिर दवाई। सबसे पहले आपको ब्रेन से प्रिपेयर करना ही करना पड़ेगा। मन को शांत करने वाले कुछ म्यूजिक चलाइए, जिससे टिनिटस कम हो जाए। ये एक थेरेपी भी होती है जिसमें आप डॉक्टरों के पास जाएँगे, एक तो मास्किंग करवाते हैं, फिर वहाँ पे ना कुछ साउंड थेरेपी होती है। आपके कान पे एक ऐसी मशीन लगा दी जाती है जिसमें ऐसे गाने चलेंगे या ऐसा म्यूजिक चलेगा जो आपकी टिनिटस की जो आवाज़ है उससे थोड़ा-सा कम होगा, वो थोड़ा-सा कम होगा। उससे क्या होगा, टिनिटस आपका टिनिटस से ब्रेन जो है वो जुड़ा हुआ है, वो टूट जाता है वहाँ से। जो टूटेगा तो क्या होगा, आप उससे जुड़ जाएँगे, आपका दिमाग से वो हट जाएगा, टिनिटस है मुझे। आप डेली वो सुनेंगे, डेली एक समय तक आपके ब्रेन में उस टाइप के सेल बन जाएँगे और टिनिटस आप छोड़ देंगे, वहाँ से ध्यान हट जाएगा। ठीक है? ये थेरेपी चलती है। तीसरी थेरेपी होती है सीबीटी थेरेपी, ये साइकोथेरेपी कहा जाता है इसे। इसमें होता क्या है, अपने जो ब्रेन है, हम दिमाग टिनिटस से बिल्कुल ही हटा लें, ये खुद करना होता है इसमें। जैसे कि बहुत ये लगाइए 10 में से 8 लोगों को टिनिटस है, इमेजिन करिए। उसमें से जो एक्चुअली जो उससे तंग हो रहे हैं वो मैक्सिमम 2 से 3 ही है, बाकी नहीं है, क्योंकि उन्होंने सोच लिया हमें इसके साथ ही जीना है। नॉर्मल है, आदत है, तो उससे इरिटेट नहीं हो रहे। अब धीरे-धीरे उनकी टिनिटस धीरे-धीरे कम होते जाएगी पुराना, है ना? तो आपको खुद का ब्रेन भी प्रिपेयर करना पड़ेगा। ये कोई डॉक्टर नहीं कराएगा, जिसके पास जाएँगे आपसे मेडिसिन देंगे, आपसे पैसे लेंगे, इसके अलावा कुछ नहीं होगा, फिर आप डॉक्टर चेंज करेंगे। सबसे ज़रूरी आपको समझना है कि आपका टिनिटस बढ़ किससे रहा है, किससे ये इंक्रीज़ हो रहा है, ट्रिगर पॉइंट क्या है, किस चीज़ से ट्रिगर हो रहा है, राइट? तो आपको देखना है कि आपके खाने में क्या खा रहे हैं, डाइट क्या चल रही है। सबसे पहले ये कॉफ़ी, अल्कोहल, स्मोक, इनसे आपका टिनिटस इंक्रीज़ होता ही होता है, बिकॉज़ ये आपके ब्लड फ्लो को स्मोक आपका ब्लड फ्लो को कम कर देता, स्लो कर देगा, है ना? जो स्लो करेगा टिनिटस इंक्रीज़ हो जाएगा, राइट? अब इसके अलावा हुक्का, जो हम गाँव में देहात में हुक्का पीते हैं, राइट? चिलम हुक्का, ये भी आपका ब्लड फ्लो कम कर देता है, इससे भी कान की प्रॉब्लम हो जाती है, तो ये ना पिए तो अच्छा है। उसके अलावा स्ट्रेस, मेनली जो स्ट्रेस है ये आपका टिनिटस इंक्रीज करता ही करता है, 100% करता है। आपको ये इसको मैनेज करना पड़ेगा। इसको कैसे मैनेज करेंगे? जैसे आपको कुछ काम करना है, उस समय से पहले कंप्लीट करिए। आपका जो टाइम है उससे पहले कंप्लीट करिए। आप बेड पे सोने जा रहे हैं तो समय पे सोने जाइए। कुछ योगा, एक्सरसाइज, मेडिटेशन, भ्रामरी प्राणायाम, अनुलोम विलोम, कपालभाति, अपनी थोड़ी दिनचर्या चेंज करिए। आप जितना चेंज करेंगे उतना आप इसको देखेंगे, ये धीरे धीरे स्ट्रेस कम होगा तो आपका टिनिटस भी कम होगा। अब हम बात करते हैं कि इसमें आप क्या ट्रीटमेंट ले सकते हैं, तो समझिए। सबसे पहले एक पॉइंट आपका आता है कान के पास, ठीक है? ये कान का जो ये बाहर जो मांसपेशी निकली है, इसके पास जैसे मुंह खोलोगे तो यहाँ पे एक हड्डी आएगी, उसको आपको प्रेस करना है दोनों साइड में, ठीक है? इसको आपको 2 मिनट तक प्रेस करना मुंह खोलने के बाद। इसको SI19 पॉइंट कहते हैं। इसके बाद आपको एक पॉइंट प्रेस करना है LI4, जो आपके हाथ के अंगूठे और उंगली के बीच में यहाँ आता है, इस पॉइंट को आपको प्रेस करना है। फिर एक आपको सिर पे यहाँ पे प्रेस करना पॉइंट, ठीक है? आपको जो गर्दन है, गर्दन के साइड में यहाँ पे हड्डी से नीचे इस पॉइंट को प्रेस करना है। ये आपको 4 पॉइंट प्रेस करने हैं सबसे पहले। ये आपको 2 मिनट प्रेस करने हैं और दिन में 3 बार प्रेस करना है। 2 मिनट दिन में 3 बार, ठीक है? सबसे पहला तो ये हो गया। दूसरा, आपको भ्रामरी प्राणायाम करना है। भ्रामरी प्राणायाम होता कैसे है? आपको आंख बंद कर लेना है, आपको ब्रेन को शांत करना है। फिर आपने कान के जो ये बाहर निकली हुई है मसल्स, इसको दबाना है। इसको दबाने के बाद आपको मुंह बंद करें, ऐसे करना है जितना लंबा आप कर सके। इस पे आपको जोर नहीं लगाना, आराम से लंबा खींच के करना है। ये आपको 5 से 10 बार एक बारी में करना है।
और दिन में 3 बार करना है। ये हो गया आपके 5, ठीक है ना? 5 और इसके अलावा आपको फिर मैंने बताया था कि कॉफ़ी, अल्कोहल, स्मोक ये जो भी चीज़ करें इसको आपको बंद करना ही है, ठीक है? आप देखेंगे अगर आप लगातार करोगे इसको, तो मुझे लग रहा है 15 दिन से 1 महीने के अंदर आपको इसका रिज़ल्ट दिखने लग जाएगा, अगर आप कंटिन्यू करेंगे। अगर आज आप डॉक्टर चेंज करते रहेंगे, तो उसमें तो देखिए मैं भी आपकी हेल्प नहीं कर सकता, ठीक है? तो आपको कंटिन्यू करना है। आपको वीडियो अच्छी लगी है, तो वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों को सब भेजिए जिनको टिंनिटस की प्रॉब्लम है।